लरिक्स से कफ, यहाँ से खांसी उठती है, यहाँ से जो खांसी उठती है वो र्यूमेक्स की। बंदा कहेगा ये सर जी यहाँ कुछ होता है, बस कफ स्टार्ट हो जाती है और इतना खांसता है ये कि पसीने निकल आते हैं इसके। कांस्टेंट कफ र्यूमेक्स की, कांस्टेंट कफ इग्नेशिया की, कांस्टेंट कफ कास्टिकम, लगातार खांसी। इग्नेशिया वाला भी लगातार खांसी करे, कास्टिकम लगातार, र्यूमेक्स लगातार, इतना कि पसीना निकाल लेता है। वो एक छोटा सा तिनका उसके अंदर फंसा होता है, उसको निकालने के लिए खांसी जा रहा। दिस इज द र्यूमेक्स। वो ड्राई कफ, ब्राउनिया ड्राई कफ, स्पोंजिया ड्राई कफ, कोरोलियम ड्राई कफ, स्ट्रिक्टा ड्राई कफ, दिन को ड्राई रात को तर, स्ट्रिक्टा, मेंथा पिप, हर किस्म की खुश्क खांसी।